ट्रैक्टर है जो कश्मीर के अंदर रन कर रहा है और ये भी ट्रैक्टर ही है जो कश्मीर के बाहर रन कर रहा है। ये दोनों को फनी फनी के तौर पे सोशल मीडिया पे को लाया गया है, ठीक है। ये दोनों विजुअल जो है ये एज अ फनी हंसाने के लिए लाया गया है, लेकिन इसमें भी मुझे सीखने को मिला कुछ। मैंने सोचा मुनासिब कि मैं आप लोगों तक पहुंचा दूं। ट्रैक्टर का मेन कंसेप्ट जो है वो एग्रीकल्चर के लिए है, ठीक है। वो एक फार्मर को प्रोवाइड किया जाता है। और ये आउटसाइड जो मैंने लिखा है, आउटसाइड मकसद किसी भी एक फॉरेन कंट्री हो, अब इंडियन हो, अब मुझे उससे नहीं मतलब, लेकिन रियल तरीका यही है कि ट्रैक्टर के पीछे हम फाल बांधते हैं जमीन खोदने के लिए। और फाल जैक पे होता है, वो उठता भी है, हाइड्रोलिक पे होता है, उठता भी है उतरता भी है, ठीक है। और उसी के साथ साथ क्या होता है कि अगर फिर हम कश्मीर की बात करेंगे, हम कश्मीर कश्मीर में क्या करते हैं कि पीछे ट्रॉली बांधते हैं, जैसे आउटसाइड ने भी बांधा है। लेकिन अब डिफरेंस क्या है दोनों के बीच में? कश्मीर की जो ट्रॉली होती है वो बहुत ज्यादा हेवी वेट होता है, वो हम जैक या फॉल की जगह पे नहीं बांध सकते हैं। समझ लेना मेरी बात को। जो आउटसाइडर्स क्या किया कि ये मूवमेंट ऐसा क्यों कर पाता है, इस ट्रॉली को क्यों उठा पाया ये, जहां पे ये फॉल बांधता है तो हाइड्रोलिक प्रेशर के वहां पे, तो उसी जगह पे इसने क्या किया कि इसने इसको बांधा है, ट्रॉली को बांधा है। लेकिन रेल तरीका यही है, जो आउटसाइड जो है रेल तरीका यही है ट्रैक्टर का। ये जो तरीका है जिसको मैंने कश्मीर लिखा है, ये इलीगल है। अगर हम लीगली देखेंगे तो मुझे किसी को दिल दुखाना नहीं है, मैं रियलिटी कह रहा हूँ। तो ये इलीगल है। हम लोग क्या करते हैं यहाँ पे कि हम लोग ट्रॉली को बड़ी हैवी वेट बनाती है। तो वहां पे ट्रॉली को क्यों बनाते हैं? वहां पे ट्रॉली को बिल्कुल लाइट वेट बनाते हैं, जाल की तरह, सिर्फ इस पर्पज के लिए हमें घास या खेती से जो भी पर्पज होगा वहां से वापस लेके आना, या यहाँ से वहां तक खाद वगैरह लेके जाने के लिए। तो उसमें हमें जाली का होगा तो वो चलेगा, लाइट वेट होगा चलेगा, ठीक है ना। उसमें सिर्फ एक पोर्टेबल की तरह उसमें रहना चाहिए। तो ये डिफरेंस है इन दोनों के बीच में। लेकिन दोनों वीडियो जब सोशल मीडिया पे आया तो दोनों को फनी मोमेंट दिया गया है। जो कश्मीर के अंदर आप देखो, इसके ऊपर कितना बार ही लगड़ी वरी है, पहले ऑलरेडी वेट है, तो इसको ये ट्रैक्टर वाला कभी भी मोड़ा नहीं पाएगा हवा में उठा के, जैसे ये वाला कर रहा है। तो ये डिफरेंस है। मैंने मुनासिब समझा कि मैं आप लोगों को तो तक थोड़ा सा इसकी इंफॉर्मेशन दे दूं। रियलिटी यही है, जो आउटसाइड जो है आउटसाइड रियलिटी है, और यहाँ पे जो है ये हम लोगों की रियलिटी है। व्हाट वी आर डूइंग ये वो दिख रहा है। लेकिन मुझे इससे मतलब नहीं है कि मैं किसी एक ट्रैक्टर वाले का दिल दुखाऊं ना, या मैं किसी ट्रैक्टर वाले के खिलाफ हूं, ना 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 ना। मेरा काम है सिंपल एक रियलिटी दिखाना। मैंने रात में खंगाल रहा था सोशल मीडिया को, तो मुझे बड़ा मजा आया था ये फनी न्यूज देख के। तो फिर उसी में मैंने मुनासिब समझा चलो अपने ऑडियंस को भी थोड़ा सा दिखाऊंगा। बाकी आप लोगों की क्या राय है इस पे, आप लोग जरूर कमेंट कर सकते हैं। क्या किफायत जफरी गलत सोच रहे हैं, या ये वाला गलत है, ये